सुन्नत के दीवानों को आफियत की खबर दो, तौहीद के दाई को रफाकत की खबर दो, दावत की जमाअत को मगफिरत की खबर दो, इस काम के शौकीन को जन्नत की खबर दो। आ चल के तू भी धूल में धुलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। चल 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 दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते